हाय एवरीवन, आप सभी दोस्तों को हमारे यूट्यूब चैनल ओपी इलेक्ट्रॉनिक्स कुरसेला में स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको इस ब्लूटूथ स्पीकर को ठीक करने के लिए सिखाएंगे। यदि जो है इसमें लाइन दे रहा है लेकिन आवाज नहीं दे रहा है, जैसे ये देख लीजिए, ये ब्लूटूथ स्पीकर है, इसमें लाइन देते हैं तो देखिए लाइन बॉल जल रहा है लेकिन आवाज नहीं दे रहा है। तो आप कैसे इसको घर बैठे ठीक कीजिएगा, हम आज आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिएगा, वीडियो स्किप नहीं करना है, नहीं तो नहीं आएगा समझ में। इससे पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस तरीके का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन बजाना ना भूलिएगा, ताकि मैं जैसे इस तरीके का वीडियो अपलोड करूंगा सीधा आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसको हम खोलेंगे। तो खोलने के लिए क्या करेंगे, तो ये देखिए, ये यहाँ से ये खुलता है, ये ढक्कन, ये देखिए ऐसे इसको खोल लेना है। और इसका जो है कि फ्रेंड्स अक्सर जो है, देखिए हम पहले से इसका स्पीकर खराब था तो हम जो है ये देखिए दूसरा स्पीकर हम लाए हैं, इसमें सेट करेंगे, क्योंकि अधिकांश जो है फ्रेंड्स इसका स्पीकर ही खराब हो जाता है। अगर लाइन दे रहा है और आवाज नहीं दे रहा है तो समझ लीजिए आपका ये स्पीकर कट गया है। तो स्पीकर आपको जो है 80 रुपया में मिलेगा मार्केट में, आप इसको खरीद करके इसमें आप सेट कर दीजिएगा तो यह बजने लगेगा। तो चलिए हम आपको इसमें सेट करके आपको दिखाते हैं बजा करके। तो यहाँ पर यह पेचकस से इसको फ्रेंड्स यहाँ खोलना होगा। इसमें नट है, ये देखिए, ये 4 गो यहाँ छिद्र होगा, इसी के अंदर में नट है। तो इस तरीके का पेचकस रखना होगा आपको, दोनों तरफ से खुले। इसका नाम है लाइनर पेचकस, तो यह आपको होना जरूरी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको खोल दिया है। तो अब चलिए इसमें स्पीकर हम लगाते हैं दूसरा वाला। तो ये है स्पीकर का तार और इसको इसमें सोल्ड कर देंगे। तो चलिए सोल्ड करते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमने जो है स्पीकर को सोल्ड कर दिया है, ये देखिए। अब इसको इसको बैठाएंगे, इस तरीके से बैठाएंगे। ये जो है बाहर की ओर जाना चाहिए भाग, तो इसको हम इस तरीके से बैठाएंगे। तो ये देखिए गाइस, हमने बैठा दिया है, इसको बाहर की तरफ दे करके इसको लगाना है। इसके बाद जो है गाइस, इसमें ये ढक्कन इसको लगाना है इस तरीके से। तो इस तरीके से इसको ढक्कन लगा देना है। अब चलिए लाइन दे के आपको दिखाते हैं। Xiaomi Music Speaker. देखिए Bluetooth mode. आवाज आ गया इसमें। तो इस तरीके का अगर फॉल्ट आएगा तो आप घर बैठे इसको ठीक कर सकते हैं। इसमें ज्यादा खराबी नहीं होता है, बस स्पीकर इसका कट जाता है, क्योंकि ये 2 इंची का स्पीकर रहता है, इसमें ज्यादा आवाज रहता है। अगर ज्यादा आवाज में बजाइएगा तो इसका स्पीकर उड़ जाता है। तो आप इस तरीके से बाजार से मार्केट से स्पीकर ला करके इसमें लगा देंगे और यह चालू हो जाएगा। तो आई होप कि फ्रेंड्स आपको यह वीडियो में समझ में आ गया होगा। तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस तरीके का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन बजा लीजिएगा। मैं इस तरीके का वीडियो जैसे अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अब एक नए वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत।